अस्सलामुअलैकुम दोस्तों। आज हम सीखेंगे कि मुंबई के लोकल ट्रेन का टिकट कैसे निकालते हैं। और कल हमने सीखा था कि यूटीएस एप्लीकेशन को कैसे रजिस्टर करते हैं। कल हमने रजिस्टर किया था, आज हम टिकट बनाएंगे। चलिए हम अपना यूटीएस एप्लीकेशन को खोलते हैं। चलिए हमारा एप्लीकेशन ओपन हो गया। अब यहाँ से हम कल जिस नंबर से रजिस्टर किया था, अब उस नंबर डाल करके अपना पासवर्ड डाल के लॉगिन हो जाते हैं। ये देखिए लॉगिन हो गया। अब यहाँ बुक टिकट पे हम सबसे पहला ऑप्शन जो है उसमें क्लिक करते हैं। उसके बाद ऐसा इंटरफेस आएगा और यहाँ लिखा हुआ होगा नॉर्मल बुकिंग, तो हम नॉर्मल बुकिंग में जाते हैं। उसके बाद बहुत सारा ऑप्शन है, यहाँ बुकिंग, क्विक बुकिंग है, प्लेटफॉर्म टिकट बुकिंग है, ये सेशन टिकट मतलब पास बनाने के लिए है, क्यूआर बुकिंग है। तो ये अलग अलग ऑप्शन का अलग अलग उपयोग है। तो हम नॉर्मल टिकट में जाते हैं, नॉर्मल बुकिंग में। चलिए नॉर्मल बुकिंग में क्लिक किया हमने और ऐसा इंटरफेस खुला। अब यहाँ पे हमको दो ऑप्शन दिख रहा है। एक ऑप्शन है ये बुक एंड ट्रैवल पेपरलेस, मतलब कि ऊपर जो अब पहला वाला ऑप्शन जो है, इसमें हम अगर बुक करेंगे टिकट तो ये बगैर कागज़ के टिकट के हम सफ़र कर सकते हैं मोबाइल के एसएमएस से, और मोबाइल में जो टिकट आएगा। और दूसरा वाला ऑप्शन जो है, ये बुक करने के बाद हमको इसका प्रिंट लेना पड़ेगा। तो इसके प्रिंट के लिए हमको स्टेशन में जो मशीन लगा रहता है वो टिकट बनाने का, तो उस टिकट बनाने के मशीन से हम प्रिंट निकाल लेंगे। और दूसरा ये है कि ये जो एप्लीकेशन है ये जीपीएस के थ्रू काम करता है। और ये जैसा कि आप जिस जगह रहेंगे वहाँ के आसपास के 2 किलोमीटर के अंदर जो भी स्टेशन रहेगा उसको कैचअप करके बता देगा आपको। जैसा कि हम ओपन करते हैं, चलिए बुकिंग शुरू करते हैं। तो यहाँ पे हमारे नज़दीक जो नज़दीक स्टेशन है, हम अभी फ़िलहाल मुंबई में है, तो मस्जिद बंदर दिखा रहा है, मुंबई छत्रपति शिवाजी दिखा रहा है, संडास रोड दिखा रहा है, मरीन लाइन दिखा रहा है। उसके बाद हमको चर्च गेट दिखा रहा है। तो हमको इसमें से चलिए हम मस्जिद बंदर पे क्लिक करते हैं। तो अब दूसरा स्टेशन हमें चुनना है। अब हम यहाँ से गाड़ी को सफ़र शुरू करेंगे। तो हमारा चढ़ने का स्टेशन है मस्जिद बंदर, और दूसरा स्टेशन हम कहाँ जाना है हमको। तो चलिए हम एक मिसाल के तौर पर दादर डाल देते हैं, दादर सेंट्रल डाल देते हैं। यानी दादर में वेस्टर्न भी है और सेंटर भी है, तो 2 लाइन है, तो हम दादर सेंट्रल लाइन में है। तो चलिए हम यहाँ डन करते हैं। तो ये देखिए ऐसा इंटरफेस खुलता है आगे जा कर के। तो यहाँ पे नॉर्मल बुकिंग में आगे जा कर के ऐसा खुल गया। तो यहाँ पे अडल्ट, तो मतलब कि आप कितने पैसेंजर हैं, 1 है, 2 है, 3 है, 4 जन तक का बना सकते हैं। चलिए हम फ़िलहाल 1 है तो 1 ही डाल देते हैं। आप 1 से 4 जन तक बना सकते हैं। तो ऐसा यहाँ पे चाइल्ड, बच्चे भी आपके साथ अगर हो तो आप 1 से 4 बच्चे तक का भी साथ में ले सकते हैं। और टाइप टिकट, मतलब कि आपको रिटर्न चाहिए या सिंगल चाहिए, सिर्फ जाने का। रिटर्न चाहिए तो रिटर्न भी मिल जाएगा, रिटर्न पे ओके कीजिएंगे तो रिटर्न मिलेगा, नहीं तो सिर्फ सिंगल चाहिए तो जर्नी पे रहने दीजिए। और मुंबई का ट्रेन ऑर्डिनरी बोलते हैं, तो टिकट ट्रेन टाइप ऑर्डिनरी रहने दीजिए। उसके बाद क्लास, क्लास में चाहे तो आप फर्स्ट क्लास में भी जा सकते हैं, नहीं तो सेकंड है तो सेकंड में ही रहने दीजिए। तो अब यहाँ पे पेमेंट टाइप, मतलब आपको पेमेंट कैसे करना है। तो ये रेल का वॉलेट है, उसमें चाहे आप रिचार्ज करके रखेंगे तो उसमें 5% का आपको बोनस है, बेनिफिट है। तो खोलते हैं, देखिए रेल वॉलेट है, पे यूजिंग डेबिट कार्ड, क्रेडिट कार्ड, नेट बैंकिंग और यूपीआई। आप चाहे तो इन सब के थ्रू पेमेंट कर सकते हैं। चलिए हम ओके करते हैं आगे। जैसे आगे ओके किए तो हमारा किराया दिखा रहा है कि 5 रुपये किराया है।
तो अब हम पेमेंट के लिए आगे जाते हैं। तो आप चाहे तो यहाँ से रिचार्ज करके रेल वॉलेट से आराम से टिकट बना सकते हैं, उससे रिचार्ज करके इसमें आपको बेनिफिट भी मिल जाएगा 5% का। तो चलिए हम अदर पेमेंट ऑप्शन का इस्तेमाल करते हैं। चलिए देखिए आगे हमारा ऐसा टिकट खुल गया इंटरफेस। मस्जिद बंदर से हम जाएंगे दादर सेंटर। सेकंड क्लास है, एक आदमी है, एक आदमी का टिकट हम बना रहे हैं और ऑर्डिनरी। तो हमारा 5 रुपये फेयर बता रहा है। तो चलिए आगे हम बुक टिकट पे ओके करते हैं। जैसे ही बुक टिकट पे ओके करेंगे तो ऐसा प्रोसेस होगा, तो इसके लिए थोड़ा देर लगेगा। ये देखिए प्रोसेस हो गया, चालू है। ये देखिए पेमेंट ऑप्शन पे गेटवे पे लेके आ गए हमारा। तो अब यहाँ से हम किसी का भी यूज़ कर सकते हैं। तो अभी पेटीएम है, पेटीएम के थ्रू भी हम पेमेंट कर सकते हैं, नहीं तो मूवी किक है, फ्री चार्ज है। तो हम फ़िलहाल पेटीएम से ही पेमेंट करते हैं, पेटीएम का ही ऑप्शन इस्तेमाल करते हैं। चलिए पेमेंट पे ओके कीजिए। ये देखिए यहाँ पे ऐसा खुल गया इंटरफेस। अब यहाँ पे अपना पेटीएम मोबाइल नंबर, रजिस्टर नंबर डाल दीजिए, नहीं तो आप चाहे तो डेबिट कार्ड से भी पेमेंट कर सकते हैं और क्रेडिट कार्ड से भी पेमेंट कर सकते हैं। भीम यूपीआई का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, नेट बैंकिंग का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो हम फ़िलहाल अभी उदाहरण के तौर पर पेटीएम का ही एक नंबर इस्तेमाल करते हैं। ये देखिए अब यहाँ पे हम प्रोसेस टू पे पे ओके करते हैं। तो हमारे नंबर पे एसएमएस आएगा। एसएमएस आने के बाद आप वो एसएमएस ओटीपी डाल देंगे और आपके पेटीएम से बैलेंस कट जाएगा और आपका टिकट बन जाएगा। देखिए हमारे नंबर पे, चलिए हमने अपना ओटीपी भी डाल दिया। अब आगे हम वेरीफाई पे क्लिक करते हैं। ये देखिए हमारे पेटीएम के पेमेंट बैंक में, आपका पेटीएम वॉलेट में भी हो तो वॉलेट से ही कट जाएगा, पेमेंट बैंक में लेके आ गया। अब यहाँ से हमारा, जैसा कि यहाँ पे अभी एक ऑप्शन आ गया है कि जीएसटी सर्विस चार्ज भी लग रहा है, तो 11 पैसा हमको सर्विस चार्ज लग रहा है। तो चलिए हम अपना पासकोड डाल देते हैं। चलिए हम ऐड टू पे पे क्लिक करते हैं। देखिए प्रोसेसिंग हो रहा है, हमारा टिकट बन रहा है। ये देखिए हमारा टिकट बन के आ गया। तो ऐसा हम टिकट बना सकते हैं, बहुत आसान तरीके से अपने मोबाइल से हम टिकट बना सकते हैं और इसे इस्तेमाल कर सकते हैं। तो और ये टिकट का सिर्फ 1 घंटा ही वैलिडिटी रहता है, जैसा कि यहाँ पे दिख रहा है। अब टिकट बनाने के 1 घंटे के अंदर ही सफ़र कर सकते हैं। ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया आपको हमारे ये वीडियो देखने का। ये वीडियो थोड़ा लंबा हो गया है और आप लोगों से गुजारिश है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबा दें। और हम ऐसा ही आप लोगों का प्यार बना रहा तो अच्छे अच्छे वीडियो बनाते रहेंगे जानकारी के लिए। और हमारे वीडियो को लाइक करते रहे और कमेंट में लिखें आप लोगों को अगर कुछ और अच्छी वीडियो चाहिए इसके लिए, तो हम बनाते रहेंगे। चलिए शुक्रिया, खुदा हाफिज़।